वो बोलते थे इसको क्या बोलते हैं? सीरा सीरा। सीरा। और ये समोसा। समोसा। और ये खमन। खम्मन। ये दाल, आलू। ये सब्जी, ये भिंडी और दही, और ये तीखा दाल, ये रोटी, पापड़। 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 चावल पीछे है। ओके, ये सलाद में क्या दिए? ये चटनी है हरी चटनी। समोसा के साथ, प्याज, नींबू। मिर्ची, प्याज। ओके, ये क्या है गिलास में? ये चाट है मज्जिगा। ओके।